हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पबजी टेक्नो। तो सो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो A3 Pro 5G फ़ोन के बारे में। और देन दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करेंगे लॉक साउंड प्रॉब्लम। देन दोस्तों, आप अपने फ़ोन में जब भी डिवाइस को लॉक करते हैं और हमें एक साउंड आता है, उस साउंड को बंद कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो भी बनी दीजिएगा, और चैनल पर पहले वो विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो देन हम अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। देन यहाँ पे हमें एक ऑप्शन शो होता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। देन उसके बाद ऑप्शन शो होता है मोर साउंड वाला, इसको टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद हमें कुछ ऑप्शन यहाँ फिर इंटरफेस होते हैं। तो देन हमें यहाँ सेकेंड ऑप्शन होता है लॉक स्क्रीन साउंड। क्या होता है दोस्तों, जब भी अब हम फ़ोन की लॉक यानी पावर बटन को टैप करते हैं, लॉक करते हैं फ़ोन, तो स्क्रीन आवाज़ आती है। तो इससे आप इसे बंद कर दीजिए। देन बंद करने के बाद आपको स्क्रीन लॉक साउंड बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में स्क्रीन लॉक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।